हेलो फ्रेंड्स, मैं यूसुफ कोकर और आपका स्वागत है एक नई वीडियो के साथ। आज वीडियो हमारी होने वाली है हमारी इलेक्ट्रिक स्कूटर पर। आज इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम आ गई है, बताऊंगा मैं आपको। कल मैं इसको चला रहा था तो यहाँ से इसकी बैटरी की यहाँ से पत्ती टूट गई। आपको मैं दिखाऊंगा यहाँ से जूम करके। देखिए ये पत्ती टूट रही है यहाँ से आप देखिए ये टूट रही है। तो दोस्तों दुकान पर जाएंगे, पहले तो इसका खुलवाना पड़ेगा दुकान पर जाके, फिर ये वेल्ड होगी और देखेंगे कि इसका स्टैंड क्यों ज़्यादा खड़ा हो गया यहाँ पे। ये इसे परली साइड को गिरने का डर है, इसको थोड़ा कटवा के नीचा करवाएंगे, क्योंकि ये यहाँ पे तो थोड़ा सा सरफेस एरिया मतलब बिल्कुल प्लेन है। बहुत सी जगह ऊँचा होता है तो उधर को गिरने को रहती है ये, क्योंकि अब भी देखो बिल्कुल सीधी खड़ी है ये। सो फ्रेंड्स, और ये हमने बाइक है तो हमने आज बिल्कुल वॉश कर दी बिल्कुल अच्छी तरह। और मैंने ये इस पर स्टिकर लगवाया था, आप कमेंट में बता सकते हैं कैसा लग रहा है बैटमैन का स्टिकर ये। और इसको लेकर चलने से पहले इस पर कपड़ा मार लेते हैं, क्योंकि बाइक तो कर दी थी मैंने वॉश। स्कूटी हमारी 2-4 दिन पहले वॉश हुई थी, अब तक धूल जम गई है, तो गाड़ी में से ले लिया मैंने ये कपड़ा और कर लेते हैं ब्राइटनेस ये ऐसे। जस्ट सेकंड, इसको साफ कर लेते हैं फुल्ली क्लीन। इसको दोस्तों क्लीन करके और यहाँ पे चलते हैं। बस ज़्यादा क्लीन तो करूँगी, बस थोड़ा सा ही मैन करूँगा, बस ज़्यादा क्लीन नहीं करनी ये। और दोस्तों इसकी जो वॉश करने की वीडियो आप चाहते हो तो कमेंट में बता देना, क्योंकि बाइक तो हम पूरी वैसे ही वॉश कर लेते हैं, क्योंकि हमारी बैटरी का सिस्टम होता है तो इसको कहाँ कहाँ पानी लगने नहीं देना और कहाँ लगने देना है। तो आपको वीडियो चाहिए तो बता देना। सो फ्रेंड्स अब चलते हैं, ये कपड़ा रख देता हूँ मैं और चलते हैं। सो फ्रेंड्स अब चलते हैं, निकाल लेते हैं चाबी। देखिए मैं इसमें लिटिल ये सामान भी रखता हूँ, कभी खाना पड़ जाए। ये पीनट लगाते हैं अपनी स्कूटी। अरे चाबी जब हमने ये रिमोट का सिस्टम है ये, तो उसकी क्या ज़रूरत है लगाने की। तो फ्रेंड चाबी तो हमने डाल दी, अब चलते हैं बिल्कुल। और वो आवाज़ भी चेक कराऊंगा मैं आपको, कौन सी आवाज़ करती है वो आगे चेक कराऊंगा। सो फ्रेंड्स चल दिए हैं, और ये मैं कट सुनाऊंगा आपको, ये करती है। देखिए आपको ये कट की आवाज़ आई, यही कट की आवाज़ आती है इससे। अब चलते हैं, देखिए आ रही होगी आपको कट की आवाज़ ये। सो फ्रेंड चल दिए हम आराम से अपने, देखिए आवाज़ आ रही होगी। ये बैटरी हिलती है इसकी, वो पत्ती टूट रही है। सो फ्रेंड्स इसको वेल्ड कराएंगे, मिलते हैं शॉप पर चल के। और हमारे यहाँ पे ये जोड़ का भी काम चल रहा है हमारे यहीं पे, ये इसकी सफाई हो रही है पूरी जोड़ की। सो फ्रेंड चलते हैं फाइनली, ये यहाँ पे चलते हैं शॉप पर। तू तो यहाँ लगा रहा, हम जानते हैं यहाँ जोड़ रहे थे। बड़ी है उठी है नहीं, उठ के जाओगी कहाँ, स्कूटी तो बाहर तो लिख रहे नहीं। हम तो अपने दिमाग को अपने हिसाब से लेकर चले, दूसरे के हिसाब से हम जा भी चढ़ नहीं भाई। पैच का स्लैब जा फटाफट 4 में हुआ। छः किलो 900 ग्राम की हुआ, 940 6 940 यानी कि 10 किलो कहते हैं भाई, 10 किलो कहते हैं। क्या है तो चाहे तू 11 ले। बोल लेना पहला ना, देख कर क्या एम्पियर का तो मोटर है और कनेक्शन क्या एम्पियर पे है।
कुकर प्लेट खुलेगी ये बैटरी तो खुला ना खुला देख लो, सारी सीरीज में आधी सीरीज में कुकर है भाई। इतनी जानकारी हो मिस्त्री नहीं हो जाएगा ये सारी जानकारी नहीं हो सकती ना ना पर प्लास दे थोड़ी थोड़ी हो गए भाई। बदरी कैसी आती ना नहीं उतर जी हाँ दोस्तों घर तो आ गए थे और हमने इसमें क्या क्या करवाया। एक तो यहाँ पे बेल्ट लगाया लगा था ये ऊपर वाला पत्ती वाला। देखिए मैं यहाँ से दिखा दूँ, ये टूटी हुई थी तब ये आवाज़ कर रही थी, जैसे कि आपने पहले क्लिप में देखा होगा वीडियो में। और फ्रेंड्स ये स्टैंड देखिए, ये थोड़ा छोटा करवाया है, इसे कटवा कर देखिए, इसकी शेप भी हटी हुई है लिटिल आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स उसके बाद में हमने ये इस पर यहाँ पे पट्टी लगवाई, ये इस पर हट रही थी। ये तो वैसे रस्सी है जो सी बाइक के लेग गार्ड पर लिपटती है, वो लगवा के पैंच कसवा दिए हैं और नीचे चिपका दी है, जिससे ज़्यादा उखड़े ना, क्योंकि पहले इस साइड पैनल ज़्यादा उखड़ रहे थे। और दोस्तों इधर ये वीडियो तो ज़्यादा बड़ी नहीं थी। और एक इससे अगली वीडियो आएगी कि हमने डलवाई है इसमें न्यू बैटरी, जो आपको क्लिप में थोड़ा थोड़ा दिख भी जाएगा, बट प्रॉपर वीडियो इससे अगली आएगी। सो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच।